गुड मॉर्निंग दोस्तों, सबकी राम राम। कैसे हो? ओ जगह है वो पड़ गए। आज गयो आपको लैंड आना जिन करेगा जल्दी। जल्दी बना लेता है चलाओ क्या करो रोक ले हाथ मत रोक ले नहीं रोक ले ये रहने जाएं आया टेंपो ही थी तो टेंपो तो बड़ी सीट होते ना मार देना मजा आई। भाई ये दियो पर वो कितने लागो कितने लागो आएंगे बोल लो वाह कितना बड़ा हो गया कितना बड़ा है। हां क्या तो वो एक्सीडेंट है नहीं आते पटको वाले